हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। तो आज के वीडियो में 12 जुलाई 2019 के करंट अफेयर हम लोग कवर करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले बात करेंगे। कल मैंने आपको ये पिक्चर दिखाई थी और आपसे पूछा था कि आप रिकॉग्नाइज कर सकते हो भारत में कौन सी जगह है। सो थैंक यू सो मच गाइस फॉर डेडिकेशन। आप सभी के आंसर इसमें बिल्कुल सही है। ये है अजंता केव्स। अजंता केव्स, ठीक है, महाराष्ट्र की। और महाराष्ट्र में किस तरीके की सोल पाई जाती है, ये इस बार एसएससी सीजन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। महाराष्ट्र में ब्लैक सोल पाई जाती है, काली मिट्टी, जो कि अनियन के उत्पादन के लिए फेमस है, ठीक है। और यहाँ पर ग्रेप्स का उत्पादन बहुत अच्छा होता है, ऑरेंज का भी उत्पादन बहुत अच्छा होता है यहाँ पर, ठीक है। और महाराष्ट्र के सीएम कौन है? महाराष्ट्र के सीएम है देवेंद्र फडणवीस। और जो लोग अन अकेडमी प्लस पर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं वो लोग मेरा रेफरल कोड यूज कर सकते हैं। ये मेरा रेफरल कोड varun.avasti90s-8150। इसका यूज करके 10% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा अन अकेडमी पर। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा। पहला क्वेश्चन है, रिसेंटली वी हैव ऑब्जर्व्ड वर्ल्ड पॉपुलेशन डे इन विच डेट। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हम लोगों ने किस दिन मनाया? तो ध्यान रखिए, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हम लोगों ने मनाया 11 जुलाई को। हर साल 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाते हैं। इस टाइम पर वर्ल्ड की पॉपुलेशन है 7.7 बिलियन, जिसमें से भारत की पॉपुलेशन है 1.37 बिलियन। और आपको बता दूं 2027 तक भारत वर्ल्ड की सबसे बड़ी पॉपुलेशन हो जाएगा, चाइना को भी पछाड़ देगा भारत। एक और क्वेश्चन, इस बार 1 को सबसे ज्यादा 1 जनवरी 2019 को सबसे ज्यादा बेबीज कहां पर पैदा हुए? तो ध्यान रखिएगा, सबसे ज्यादा बेबीज भारत में पैदा हुए। भारत में 69,744 बेबीज पैदा हुए, ठीक है। करीब 70,000 बच्चे 1 जनवरी 2019 को पैदा हुए और करीब 63,000 बच्चे पैदा हुए चाइना में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली पबजी हैज साइंड अ डिजिटल पैक्ट विद विच आईएसपी। पबजी ने अभी हाल ही में किस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के साथ एक डिजिटल पैक्ट साइन किया है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर ऑब्वियसली टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज होती हैं। तो किस कंपनी के साथ पबजी ने पैक्ट साइन किया है? तो पबजी ने पैक्ट साइन किया है रिलायंस जियो के साथ। तो फर्स्ट वन इज द करेक्ट आंसर। अब ये जो पैक्ट है ये है क्या? देखो, इसका मतलब ये है कि पबजी का जो बीटा सर्वर है काफी फेमस सर्वर है। तो ये अपना बीटा सर्वर रिलायंस जियो के साथ कनेक्ट करेंगे। इसमें जो जियो के यूजर्स होंगे उनको एक्सक्लूसिव रिवार्ड्स मिला करेंगे, जिनको रिडेम्पशन कोड बोलते हैं, ठीक है। अब जो लोग पबजी खेलते होंगे उन्हें बेहतर पता होगा। अब जैसे इसमें रिवाइव करते हैं तो रिवाइव करने के लिए कोड लगता है, तो ये एक्स्ट्रा कोड्स भी जो रिलायंस जियो यूजर हैं उनको मिला करेंगे। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब ये है कि वो लोग पबजी खेल रहे हैं जिनके पास रिलायंस जियो है, उनको बेहतर ऑप्शंस मिलने वाले हैं पबजी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु हैज बिकम द सेकंड इंडियन क्रिकेटर विच हैज प्लेड 350 वनडे इंटरनेशनल। ये कौन से सेकंड नंबर के भारतीय क्रिकेटर हैं, दूसरे भारतीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने अभी तक 350 वनडे मैचेस खेल लिए हैं? ये हैं महेंद्र सिंह धोनी। और पहले कौन थे? पहले थे सचिन तेंदुलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच स्टेट हैज टॉप्ड द अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंडेक्स। अभी हाल ही में अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंडेक्स जारी किया गया, जिसमें यह पता लगा कि सबसे ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी कौन से स्टेट में है? तो सबसे ज्यादा बेरोजगारी है नागालैंड में। सो फोर्थ वन इज द करेक्ट आंसर, ध्यान रखें। और नागालैंड के चीफ मिनिस्टर कौन है, क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं? उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है, बिहार में नीतीश कुमार की सरकार है और उड़ीसा में नवीन पटनायक की सरकार है। नागालैंड में किसकी सरकार है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। और ध्यान रखिएगा, नागालैंड से अभी एक करंट अफेयर का क्वेश्चन रेज हुआ था कुछ टाइम पहले, मैंने आपको बताया था नागालैंड में आफ्स्पा को 6 मंथ्स के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। आफ्स्पा मतलब आर्मी फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट, कुछ अगले 6 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। ये एक्ट एक तरीके की पावर है जो कि इंडियन आर्मी को दी जाती है। इसके तहत इंडियन आर्मी विदाउट वारंट तलाशी ले सकती है किसी के भी घर की, और साथ में गिरफ्तार भी कर सकते हैं उन्हें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडिया फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन हैज बीन लॉन्च्ड सक्सेसफुली नेम्ड एज। भारत की पहली प्राइवेट ट्रेन लॉन्च हुई है, आपको पता है इसका नाम क्या है? इसका नाम है तेजस एक्सप्रेस, ठीक है। ये कहां से कहां तक चलाई गई? ये चलाई गई दिल्ली से लेकर लखनऊ तक, दिल्ली टू लखनऊ। और वंदे भारत एक्सप्रेस का रूट क्या है? वंदे भारत एक्सप्रेस का रूट है वाराणसी से लेकर नई दिल्ली तक, ठीक है। इसके बीच में वंदे भारत एक्सप्रेस के 2 स्टॉपेज हैं, एक तो है कानपुर और एक है प्रयागराज। तो ध्यान रखिए, तेजस एक्सप्रेस भारत की पहली प्राइवेट ट्रेन है जो कि हाल ही में अभी
स्टार्ट करी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली विच स्टेट गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम? कौन सी राज्य सरकार है जिसने विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम अभी हाल ही में लॉन्च करी है? तो विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम लॉन्च करी है नवीन पटनायक की सरकार, उड़ीसा ने। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि नवीन पटनायक की सरकार ने यह स्कीम लॉन्च करी और साथ ही में उड़ीसा का जो हाई कोर्ट है, जो कि कटक हाई कोर्ट है, इनके चीफ जस्टिस को भी इस बात से रूबरू करा दिया कि अब जुडिशरी से भी इस चीज का प्रावधान लाएं। मतलब कि जो भी गवाह होंगे, गवाह के प्रोटेक्शन की भी तैयारी करी जाए। मतलब कि किसी ने अगर गवाही दे दी तो लोग गवाही कोर्ट पर इसी डर से नहीं देते हैं कि बाद में उनकी प्रोटेक्शन कौन करेगा, तो उन्हें प्रॉपरली प्रोटेक्शन प्रोवाइड करी जाए जुडिशरी की तरफ से। ये इनका मेन मोटो है। ठीक है, तो ये एक अच्छा मूव लिया है नवीन पटनायक की सरकार ने। और केरला में सरकार किसकी है? पिनाराई विजयन की। मध्य प्रदेश में सरकार है कमलनाथ की और महाराष्ट्र में सरकार है देवेंद्र फडणवीस की। और मैंने अभी आपसे बात करी कटक हाई कोर्ट के बारे में, तो क्या आप बता सकते हो कटक हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है इस टाइम पे? ये है विनीत सरन। क्या नाम है? विनीत सरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूलू ऐप इज इन न्यूज। यूलो ऐप अभी न्यूज में चल रहा है। इट इज एसोसिएटेड विद विच फैसिलिटी? तो यूलो ऐप ई बाइक फैसिलिटी के लिए जाना जा रहा है और अभी हाल ही में मुंबई नगर निगम की तरफ से यह फैसिलिटी स्टार्ट करी गई है। आप योलो ऐप का यूज कर सकते हैं, ई बाइक ले सकते हैं। ये इको फ्रेंडली है, पॉल्यूशन फ्री जोन के लिए बहुत अच्छी है। इसके लिए कुछ चार्जेस भी अप्लाई करने वाली है महाराष्ट्र सरकार। ठीक है, तो योलो ऐप जो है ये एसोसिएटेड है ई बाइक से। इस तरीके की आपको बैटरी बेस्ड ई बाइक मिलेंगी, इनसे आप कहीं भी महाराष्ट्र के अंदर, मतलब कि सिटी के अंदर दूरी तय कर सकते हैं। तो ये सिटी टू सिटी अप्लाई करी जाएगी। इसको बेंगलुरु में भी अप्लाई किया जा चुका है, लेकिन योलो ऐप आपको पता होना चाहिए क्योंकि यह भी न्यूज में था, इसके बारे में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज अ न्यू कंट्री मैनेजर ऑफ लिंक्डइन? लिंक्डइन के अभी हाल ही में कंट्री मैनेजर कौन अपॉइंट किए गए हैं भारत में? तो लिंक्डइन के नए कंट्री मैनेजर बने हैं आशुतोष गुप्ता। लिंक्डइन बहुत ही फेमस कंपनी है। और कहाँ की कंपनी है? ये यूएस बेस्ड कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया और इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2002 में। फेसबुक को कब एस्टैब्लिश किया गया? फेसबुक 2004 में आया था, तो उससे 2 साल पहले आया था लिंक्डइन। ओके, और एक चीज और, आशुतोष गुप्ता ने किसको सक्सीड किया? आशुतोष गुप्ता ने सक्सीड किया महेश नारायण को। क्या नाम है? महेश नारायण। इससे पहले कंट्री हेड थे लिंक्डइन के भारत में। अब आशुतोष गुप्ता इनकी सीट संभालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडो अमेरिका ट्रेड पैक्ट कॉन्फ्रेंस हेल्ड इन विच सिटी? भारत और अमेरिका के बीच में ट्रेड पैक्ट कॉन्फ्रेंस हुई है, एक मीटिंग हुई है। कहां पर हुई है? ये हुई है नई दिल्ली में। ठीक है, और इसमें आपको एक चीज बता दूं, अभी भारत और अमेरिका के बीच में साल भर का व्यापार है कितना? 143 बिलियन डॉलर। लेकिन अब इसको बढ़ाकर 2025 तक कितना किया जाएगा? ये टारगेट लेकर चल रहे हैं। इस मीटिंग में निर्धारित हुआ है कि इसको बढ़ाकर 238 बिलियन डॉलर कर दिया जाएगा। ठीक है, 2025 तक। तो कहने का मतलब इस मीटिंग में डिसाइड हुआ है कि 143 बिलियन डॉलर का ये बिजनेस को बढ़ाकर ले जाना है। कहां तक? 238 बिलियन डॉलर तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज अ न्यू कंट्री हेड ऑफ ऑडी इंडिया? ये जो ऑडी कंपनी है, ऑडी कंपनी के इंडिया में कंट्री हेड अभी हाल ही में कौन बने हैं? इनका नाम क्या है? इनका नाम है बलबीर सिंह ढिल्लन। और ये जो बलबीर सिंह ढिल्लन है, ये ऑडी की कंट्री हेड तो बनी है, इससे पहले भी ये ऑडी में ही थी। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऑडी के ही एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज में थी। और हेडक्वार्टर क्या है ऑडी का, बता सकते हैं? इसका हेडक्वार्टर है जर्मनी। जर्मन बेस्ड कंपनी है ये। तो उम्मीद करता हूं सभी क्वेश्चन आज के आपको क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच, और बहुत ही जल्द मैं आज का भी वीडियो अपलोड करूंगा। बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।